So in this class, we will focus more on the quality factor. We will discuss about a general definition of it. A general definition of quality factor. Okay. And we will learn about the quality factor in series RL circuit, parallel RL circuit, in series RC circuit, and in parallel RC circuit. Okay. Inke quality factors ki equation kya hogi and how it would be dependent on the values of resistances and capacitances. This is what we have to learn in our today's class. Okay. So you know that as I have already told you, for series combination, I hope some of you who attended yesterday's class must remember that for series combination, if you want to represent the quality factor in terms of reactive, or I should say in terms of inductive reactance, how is the quality factor is written? So let's say omega naught is the resonant frequency into L upon R. That's how you write it. So for series, it is like reactance upon resistance. Similarly, अगर आप capacitive reactance की तरीके से लिखना चाहते हैं, तो capacitive reactance होता है 1 upon omega C upon R, actually omega naught C, तो ये हो जाएगा 1 upon R into omega naught into C, okay, for series combination. Similarly, हमने parallel के लिए कल derivation किया था, and for parallel I told you that it is actually written like this, it is R upon omega naught L, and it is R omega naught C. Okay. So for series combinations, it is reactance upon resistance. But for parallel combinations, so this QP is for parallel, right? It is written as resistance upon reactance. Fine. In reality, let us now come to the RL. This is not visible. So now we will study about the RL quality factor. Okay, the quality factor when you have only a resistance and an inductance. So ideally, what an inductance or an inductor is made up of? ये किससे बना होता है? What it is? Ideally, a wire. And for an ideal wire, what should be the resistance? What do you expect the resistance of a wire to be? Ideal case. Zero. So ideally, L should have, very less resistance. Ideally, L should have very less resistance. And a good inductor will have a high quality factor. A good inductor will have a high quality factor. And similarly, similar is the argument for capacitance, that a good capacitance will have a high quality factor. But ab ye quality factor kya hai? हमने मैथमेटिकली तो कुछ भी बता दिया दैट इट इज गोइंग टू बी द रेशियो ऑफ रिएक्टेंस अपॉन रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस अपॉन रिएक्टेंस बेस्ड ऑन हाउ योर सर्किट इज कनेक्टेड. ठीक, बट जनरल डेफिनेशन क्या है? जिन लोगों ने फिजिक्स का कोर्स किया है, दे मस्ट बी नोइंग दैट क्वालिटी फैक्टर इज इन जनरल रिटन एज टू पाई टाइम्स the ratio of 2 pi times the ratio of maximum energy stored in one cycle.
तो वन साइकिल का मतलब है हमारे पास साइनसोइडल स्टेडी स्टेट टाइप है सर्किट की, जिसमें बाउंडेड आउटपुट आता है, यानी एसी सिग्नल हो सकता है आउटपुट, बट इट विल बी बाउंडेड। साइक्लिक सिग्नल, साइक्लिक रिस्पॉन्सेस हो सकते हैं जो कि रिपीटेटिव है विद टाइम, दे हैव अ फ्रीक्वेंसी। तो उसकी एक साइकिल में कितनी मैक्सिमम एनर्जी स्टोर हो पाती है आपके सर्किट में, ओके, एंड यू हैव टू डिवाइड इट बाय द एनर्जी डिसिपेटेड इन वन साइकिल। एंड फॉर इलेक्ट्रिकल सर्किट्स, अगर आपने पिछली 3 या 4 क्लासेस वाली वीडियोस देखी हुई हैं, तो आप बता सकते हैं डिसिपेशन केवल और केवल आरएलसी में से किसकी वजह से होता है एक सर्किट में? डिसिपेशन, रेसिस्टेंस। ओनली आर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रेजिस्टेंस। ओके, तो खोले यहाँ पे अगर ओपन तौर पे देखें तो हमें ऐसा लग रहा है कि जब भी रेजिस्टेंस कम होगा, वेन एवर द रेजिस्टेंस विल बी स्मॉलर, देन वी माइट हैव हाई क्वालिटी फैक्टर। But let us try and find out, is this the case which is going to be true? Okay. So it is the ratio of maximum energy which is stored in one cycle and the energy dissipated in one cycle. Okay. So out of these three, R, L and C, L and C are used to store energy. L and C are used to store energy and R dissipates that energy. Okay, तो जब भी हम power losses या energy dissipation की बात करेंगे, we will look at ये सारा, ये जो culprit है वो सब R ही है dissipation के लिए, और जो storage के लिए जो helpful agent है या culprit जो भी बोले आप, तो वो L और C है. Fine. Now come to quality factor of an inductor. The quality factor of an inductor. Okay. तो आप heading डाल लीजिए. We are going to learn about quality factor of an inductor. Okay. You know that there is nothing like an ideal inductor. So, एक resistance तो associated होगा ही होगा. और उस रेजिस्टेंस को आप ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं सीरीज में या पैरेलल में एसोसिएट कर सकते हैं. ओके, सो यू हैव आरएल सीरीज कनेक्शन एंड यू कैन हैव आरएल पैरेलल कनेक्शन. इन दोनों में ही जो क्वालिटी फैक्टर है उसकी जो मैथमेटिकल वैल्यू आएगी वो डिफरेंट होगी, लेकिन जो जनरलाइज्ड डेफिनेशन है वो सेम. Okay, so this is your first, let us consider the series RL circuit. Okay, case one, considering the series RL circuit. In series RL circuit, you have Im sin omega t as your current. Okay, so the current that flows is Im sin omega t, let's say. So the maximum energy which is stored in one cycle, the maximum energy which is stored in one cycle means, आप क्या करेंगे? इस वैल्यू का RMS निकालेंगे. तो आप बता सकते हैं, if your I signal is IM sin omega t, what is the RMS of it? So I RMS is equals to what? बताएं? IM upon root 2. IM upon root 2. ये कैसे निकालते हैं? You can watch a few videos of semester 4. Or I will share the link with you. It's like this. You have to take 0 to t. आपको करना है root mean square. तो सबसे पहले करना है square. तो इसका square कैसे किया जाए? You have to take I1 and you have to take square of it. Okay? आपने square कर लिया. फिर आपको करना है इसका mean, means you have to divide it by 1 upon time period. और फिर आपको करना है इसका root. एंड dt पर आपको इसे इंटीग्रेट करना है. तो रूट मीन स्क्वायर, यानी कि एक एसी का वो इक्विवेलेंट वैल्यू जिसे हम डीसी के इक्विवेलेंट करके पावर डिसिपेशन या पावर एब्जॉर्प्शन निकालते हैं. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो भी एसी अप्लायंसेस होते हैं उसमें अगर पावर रेटिंग लिखी है तो वो एवरेज नहीं होता है, क्योंकि आप जानते हैं एक साइकिल में पॉजिटिव एक साइकिल में नेगेटिव, तो एवरीथिंग विल बी एवरेज टू जीरो.
तो आप लेते हैं आरएमएस, यानी कि अगर मेरा करंट इस तरीके से वैरी कर रहा है तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इस जो सिग्नल है उसका लूंगा स्क्वायर। तो स्क्वायर लेने से ये क्या हो जाएगा, इट वुड बी लाइक दिस, अग्री, साइन का स्क्वायर कुछ इस तरीके से आएगा। फिर मैं क्या करूंगा, इन दोनों का मीन ले लूंगा, यानी दिस प्लस दिस करके, और फिर उसे स्क्वायर रूट कर दूंगा, तो जो वैल्यू आएगी दैट वुड बी एन आरएमएस वैल्यू। ओके, एंड इट इज गिवन एज, जब आप सॉल्व कर लेंगे तो इट इज गिवन एज आई एम अपॉन रूट टू। फाइन, तो आप सॉल्व कर सकते हैं आई एम स्क्वायर साइन स्क्वायर ओमेगा टी अपॉन कैपिटल टी, फिर जीरो टी लगा के उसे ओवर अ पीरियड उसे एवरेज निकाल के यू कैन फाइंड दैट आउट। ओके, बट उसे निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आपको ये चीज पता है दैट आरएमएस इज इक्वल्स टू आईएम अपॉन रूट टू। तो जब भी पावर निकालेंगे आप तो कभी भी मैक्सिमम यूज नहीं करेंगे, आरएमएस यूज करेंगे। ओके, तो अब आपसे पूछा गया है कि एवरेज पावर जो है या जो मैक्सिमम पावर है कितनी स्टोर होगी, तो वी विल यूज द फॉर्मूला दैट द पावर स्टोर्ड और द एनर्जी स्टोर्ड, आई शुड से नॉट पावर बट एनर्जी स्टोर्ड in inductor is given by half L Im square, half L Im square, और ये half जो है Im square upon root 2 करके आ गया है इसलिए, ठीक है, otherwise it was Vrms square, L into Vrm, Irms square, but आप maximum square upon 2 लिख सकते हैं, so this is the energy stored in one cycle. So the energy stored in the inductor in one cycle of a signal given by I is equals to Im sin omega t is half L Im square. ठीक है, एक तो ये चीज होगी, हमारा numerator निकाला। अब आते हैं energy dissipated in one cycle. तो energy dissipate किसकी वजह से हो रही है? Resistance. Resistance की वजह से। तो energy और power में relation बता सकते हैं? एनर्जी इज इक्वल्स टू बताएं अमन, आप बताएं व्हाट इट इज इक्वल्स टू, पावर इज इक्वल्स टू एनर्जी अपॉन टाइम, टाइम पीरियड, करेक्ट, तो टाइम पीरियड हो गया। तो अगर मुझे एनर्जी डिसिपेटेड पर यूनिट टाइम निकालनी है तो पावर को टाइम पीरियड से मल्टीप्लाई कर दो। अब ये पावर डिसिपेटेड है तो डिसिपेटेड पावर इन आर कैसे निकालते हैं, हाउ डू यू डिटरमाइन डिसिपेटेड पावर इन आर? एसी सर्किट्स के लिए इट इज गिवन बाय आई आरएमएस स्क्वायर इनटू आर, तो ये पावर डिसिपेटेड हो गई आपकी। और आई आरएमएस की वैल्यू अभी आपने क्या निकाली थी, व्हाट वाज इट इक्वल्स टू इन टर्म्स ऑफ आईएम साइन ओमेगा टी, या आई, व्हाट वाज आई आरएमएस, आईएम अपॉन रूट टू, सो ये हो गया आईएम स्क्वायर अपॉन टू इनटू आर, आईएम स्क्वायर अपॉन टू इनटू आर, ये पावर डिसिपेटेड हुई। तो एनर्जी डिसिपेटेड कितनी हो जाएगी, सो आवर एनर्जी डिसिपेटेड, नॉट स्टोर्ड, एनर्जी डिसिपेटेड इज इक्वल्स टू पावर विच इज आई एम स्क्वायर अपॉन टू इंटू आर इंटू टाइम पीरियड, इट बिकम्स समथिंग लाइक दिस। फाइन, अब इस टर्म को और जो हमारा पहला जो टर्म निकाला था एनर्जी स्टोर्ड को डिवाइड दे दीजिए, तो एनर्जी स्टोर्ड वाला टर्म कितना था, व्हाट वाज दैट वैल्यू, हाफ एल आई एम स्क्वायर डिवाइडेड बाई एनर्जी डिसिपेटेड वाला टर्म क्या है, आई एम स्क्वायर आर अपॉन टू इन टू टी। अब क्वालिटी फैक्टर की डेफिनेशन में एक टू पाई का फैक्टर ऑल मल्टीप्लाइड था, डू यू सी दैट, ये देखे यहां टू पाई का फैक्टर ऑल मल्टीप्लाइड। अब देखें आप फ्रॉम दिस डेफिनेशन और फ्रॉम दिस फॉर्मूला, आई एम स्क्वायर से आई एम स्क्वायर कैंसिल, फाइन, ये 1 बाई 2 से ये 1 बाई 2 कैंसिल, तो हमारे पास बचा क्यू एफ इज इक्वल्स टू 2 पाई एल अपॉन आर इंटू टी, एंड फ्रॉम डेफिनेशन 2 पाई बाई टाइम पीरियड इज गिवन बाय इज इक्वल्स टू ओमेगा, यू अग्री विद दिस, ये तो याद होगा, अगर फिजिक्स में भी हाफ कोर्स किया देन यू वुड रिमेंबर दैट 2 पाई इंटू 1 अपॉन टाइम पीरियड, यानी 1 अपॉन टाइम पीरियड इज फ्रीक्वेंसी, तो 2 पाई एफ इज इक्वल्स टू ओमेगा, तो ये क्या आया, ओमेगा एल अपॉन आर, और यही आपने लास्ट टाइम भी सीखा था, आई टोल्ड यू दैट इट इज द रेशियो ऑफ रिएक्टेंस अपॉन रेजिस्टेंस इन टर्म्स ऑफ सीरीज कॉम्बिनेशन।
वहीं अगर पैरेलल कॉम्बिनेशन हो जाए तो क्या होगा, तो देखते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या हो जाएगा. लेट अस सी दैट. तो ये चीज आपने नोट की दैट द क्वालिटी फैक्टर इज कमिंग आउट टू बी दिस. बट डेफिनेशन से अगर देखें, जनरलाइज्ड डेफिनेशन से, इट इज 2 पाई टाइम्स एनर्जी स्टोर्ड अपॉन एनर्जी डिसिपेटेड. ओके, आर यू फॉलोइंग, आर यू गेटिंग इट मुस्कान? ओके, देन लेट अस कम टू what will happen if you have an inductance or inductor and a resistor in parallel with it. So, yeh hai L, yeh raha R. Now, the thing is that the voltage across the two is same and the current is changed or the current is different. Okay? Dono ke across voltage same hai, but current is different. Fine? To kya kiya jai? Now, what to do? Remember, what about energy stored in L? So it is still some half Im dash square into L. So this will be the energy stored in L. Fine. This will be the energy stored in L. What about the power across R? So ab aap kahenge ki sir ye isme to problem ho gayi because different current is flowing. बट अगर पैरेलल में है तो कौन सी चीज, कौन सा इलेक्ट्रिकल जो पैरामीटर है वो बराबर हो जाता है इफ टू कंपोनेंट्स आर इन पैरेलल? तो वोल्टेज इज सेम. सो नाउ व्हाट वी विल डू, इंस्टेड ऑफ यूजिंग आई आर एम एस स्क्वायर इनटू आर, वी विल बी यूजिंग वी आर एम एस स्क्वायर अपॉन आर. दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं. तो नाउ वी विल बी फोकसिंग ऑन व्हाट इज द गोइंग टू बी द वैल्यू ऑफ वी आर एम एस स्क्वायर. अब आप जानते हैं वो भी नहीं निकालना, आप वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर निकाल दीजिए, एवरीथिंग वुड बी सॉर्टेड एंड सॉल्वड. तो करंट अक्रॉस इंडक्टर कितना है, यहां से हमने निकाला व्हाट इट इज इक्वल्स टू, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ करंट अक्रॉस इंडक्टर, आई एम डैश, उसकी आर एम एस वैल्यू वगैरह हम निकाल लेंगे. बट व्हाट इज द रिएक्टेंस ऑफ इंडक्टर, ओमेगा एल, और इसका जे इज इक्वल्स टू V L. अब जानते हैं L di by dt की वजह से ये J इधर आ गया और ये I am dash हो गया. It is fine. Like there is a 90 degree phase difference between the voltage and current and we are done with it. We are fine. Okay. तो जब आप V RMS में convert करेंगे तो you will get back that thing. But the thing is, as you see over here, that अगर V RMS में convert करेंगे तो upon रूट टू और इधर भी अपॉन रूट टू आ ही जाएगा इफ यू कन्वर्ट इट इनटू वीआरएमएस इन टर्म्स ऑफ आईआरएमएस. डन. बट हमें क्या चाहिए, सो दिस इज इक्वल्स टू योर वीआरएमएस. लेकिन हमें चाहिए क्या, व्हाट वी वांट इज वीआरएमएस स्क्वायर. अब इस चीज का स्क्वायर कीजिए, करें. एज ऑफ नाउ यू कैन इग्नोर दिस जे साइन बिकॉज इट जस्ट डिनोट्स द फेज डिफरेंस. As of now, you can ignore this J sign. Ab square kijiye iska. What it would be? Im dash square omega square L square upon 2. Correct? This is your VRMS square. So energy stored hai ye. Aur power dissipated. Agar aap se puchi jaye, now what would be the power dissipated? It would be V RMS square upon R, which is equals to what? Im dash square omega square L square upon R. According to the definition of quality factor, QP, quality factor when they are connected in parallel, ab kya ho jayega? Tell me. 2 pi into Im dash square L. आप ये कह रहे हैं जे? सर हाँ हाँ बताइए. विद एन पावर डिसिपेटेड वाले में डिनोमिनेटर में 2 भी आएगा ना? हाँ. ओके, सो देखिए बात सुनिए, जब आरएमएस लिखा है तो 2 नहीं लिखेंगे, जब मैक्सिमम के फॉर्म में लिखेंगे तब 2 लिखेंगे. ओके, तो अभी यहाँ पे यू आर राइट, वी विल हैव अ 2 ओवर देयर, यू विल हैव 2. ओके, तो ये डिवाइडेड बाय 2 ऐसे, और ये हो गया आईएम डैश स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर एल स्क्वायर अपॉन 2 आर.
If you will solve further, ये im dash square से im dash square cancel, ये 1 by 2 से एक 1 by 2 भी cancel, एक l नीचे denominator में बचेगा, और आप इसे टाइम पीरियड से मल्टीप्लाई भी करेंगे क्योंकि क्योंकि ये तो एनर्जी नहीं पावर है, तो टाइम पीरियड से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो इसके बाद आपके पास क्या बचेगा, यू विल हैव qp इज इक्वल्स टू 2 पाई एंड डू वी हैव एनीथिंग लेफ्ट ओवर देयर, या r इज देयर क्योंकि डिनोमिनेटर में तो ऊपर चला जाएगा, अपॉन ओमेगा स्क्वायर l इनटू t, बट यू नो दैट दिस 2 पाई और ये t एक ओमेगा बन जाएगा, तो QP को लिख सकते हैं ओमेगा R अपॉन ओमेगा स्क्वायर L, ये ओमेगा से एक ओमेगा कैंसिल, तो QP क्या आया, R अपॉन ओमेगा L. सो इट डिपेंड्स ऑन वेदर द रेजिस्टेंस इज एक्टिंग एज इफ इट इज इन पैरेलल और एज इफ इट इज इन सीरीज, अकॉर्डिंगली द क्वालिटी फैक्टर विल चेंज. दिस वॉज द केस फॉर इंडक्टर. So now, could you relate वो जो टेबल बनवाई थी कल आपको, उसके जो प्रूफ्स एक तरीके से हम लोग कर रहे हैं. Have you noted it? At least इस पॉइंट तक लिख लिया. Fine. Now let us move on to the resonance in capacitance. This pen is not working. Resonance in capacitance, yeah, capacitor. So that is, I will supply defaults and increase the gamma, increase the contrast, and slightly increase the brightness, and that's it. Okay, so here also you can have two things. You can have a resistance and capacitance in series. Okay. And you can have a resistance and a capacitance in parallel. Okay. So I would just prove one case over there. When we have the two are in series, then what will happen? So let us say this is the case you have. But over here, the voltage across capacitance, the voltage across capacitance is of this form, Vm sine omega t. This is the voltage across capacitance. Okay. But you know that jo capacitance mein energy stored hogi, uski equation kya hogi? Energy stored in capacitance it is equals to half into capacitance into V capacitance की RMS value का square. और आपको बताया कि जब भी इस तरीके के terms आ जाएं तो यहां से जो VC की RMS value होगी वो क्या हो जाएगी, अगर आपके पास sin omega t type का term है तो RMS value क्या हो जाती है हमेशा V max Vm का root upon root 2. तो इसका मतलब energy stored in capacitor in one cycle is equals to 1 upon 2 C Vm अपॉन रूट टू का स्क्वायर. ओके, वीएम अपॉन रूट टू का स्क्वायर एंड दिस इज वीसीआरएमएस लिख लिया. फाइन, दिस इज नाउ यू नो दैट सेम करंट फ्लो हो रहा है, आई इज सेम ओवर देयर, तो जो डिसिपेटेड पावर होगी, तो पावर डिसिपेशन अगर आपसे पूछा जाए देन व्हाट इट विल बी, पावर डिसिपेशन, तो जो डिसिपेटेड पावर होगी वो होगी P dissipation is equals to 1 by 2 I RMS square, actually I should say 1 by 2 नहीं, I RMS square into R, जो कि हो जाएगा I maximum square upon 2 into R. तो ये 1 by 2 RMS के साथ नहीं लगाते हैं, वो आता है तब जब आप maximum के respect में उसको represent करते हैं. But the thing is, यहां तो हमें वोल्टेज में वैल्यूज है और यहां करंट है, तो यू कैन रिलेट द टू एंड यू कैन रिलेट द टू यूजिंग दिस फॉर्मूला दैट यू नो दैट वोल्टेज फ्रॉम हियर दैट द करंट अक्रॉस कैपेसिटेंस इज इक्वल्स टू सी डीवी सी बाय डीटी. ओके,
The current across capacitance is equals to C dVc by dt. आप ये यहां से इसको इस तरीके से पुट करके तो cos हो जाएगा ये टर्म, तो आप यहां से भी निकाल सकते हैं. तो what would be IC? It would be C times omega times Vm cos omega t. ओके, एक तरीका इसको लिखने का ये भी है कि आप IC को लिख सकते हैं J omega C VC. तो this is one notation, this is other notation. ये वाला हम use कर चुके हैं, लेकिन इसका use valid था, ये मैं यहाँ prove करके बता रहा हूँ. तो ये आपकी IC value होगी. It is IC is equals to C omega Vm cos omega t. Fine. अब ये C और omega तो है constant. अब यहां से अगर आपसे पूछा जाए कि IC RMS क्या होगा, तो what क्या value निकाल के बताएंगे आप? What would be the value of IC RMS? C omega. और इसका RMS क्या था? What was the RMS of it? Vm upon root 2. ठीक है, C omega Vm upon root 2. तो इसमें किसी कोई दिक्कत तो नहीं है? ये IC कहां से आ गया? C omega Vm cos 2. अरे it is C dVc by dt. VC ये रहा, इसका डेरिवेटिव किया, Vm sin omega का हो जाएगा cos omega का omega बाहर, बाहर निकल गया ये Vm cos omega t. cos omega का भी अगर RMS निकालते हैं तो 1 by root 2 आता है. अब वो 1 by root 2 Vm upon 1 by root 2 करके लिख दिया, तो ये IC RMS की वैल्यू आ गई. What it is? IC RMS is equals to Vm upon root 2 into C into omega. तो power dissipated बताएं फिर क्या हो जाएगी? It is I RMS square into R. तो IRMS square क्या हो जाएगा बताएं? IRMS square इस term से. Tell me. A simple match. Vm square, C square, omega square upon 2 into R. Okay. Vm square, C square, omega square upon 2 into R. ये पावर डिसिपेशन है, ये एनर्जी स्टोर्ड है, ये रहे एनर्जी स्टोर्ड, ये रहा पावर डिसिपेशन. अब आप ये यूज कर सकते हैं. सो आपकी जो जो एनर्जी स्टोर्ड हुई, तो आवर क्वालिटी फैक्टर फॉर कैपेसिटेंस इन सीरीज इज इक्वल्स टू 2 पाई एनर्जी स्टोर्ड. बताएं व्हाट वाज द वैल्यू? वो पेज नीचे रख दिया. व्हाट इज द एनर्जी स्टोर्ड इन वन साइकिल? C, यहां से एक चीज perhaps missed, ये जो 1 by 2 है फिर ये यहां नहीं आएगा. This would be just this. Okay, so यहां ये जो mistake हुई थी उसे आप please correct करिए. So it is just C times VRMS square and not 1 by C times VRMS square. जब VRMS square किया तब वो अपने आप हो जाएगा V maximum upon root 2. अब ये हो जाएगा C V maximum square upon 2. ये गलती आप प्लीज इसको खत्म कर लें. तो जो एनर्जी स्टोर्ड होती है कैपेसिटर में वो होती है C इनटू V RMS स्क्वायर, और इसी को अगर हम मैक्सिमम वोल्टेज के टर्म्स में प्रेजेंट करें तो हो जाता है C V मैक्सिमम स्क्वायर अपॉन 2. दैट्स इट. तो ये आपको पॉइंट आउट करना चाहिए था. इंटरनेट तो है ना यहां पे? ऐसा तो नहीं है ना, इंटरनेट इज देयर, सो यू शुड हैव पॉइंटेड दिस आउट. तो कंफ्यूजन नहीं हुआ था यहाँ पे किसी को कुछ? स्ट्रेंज. अक्षत, कनिका, तनु, आर यू देयर और नॉट? यस सर. तो यू शुड हैव पॉइंटेड आउट दिस मिस्टेक, वी वर कैरिंग इट टुगेदर. चलो कोई नहीं. सो नाउ इज इट क्लियर दैट इट इज ऑलवेज सी इनटू वीआरएमएस स्क्वायर, और वीआरएमएस इज ऑलवेज वीमैक्स अपॉन रूट 2. And that's why it is C Vmax square upon 2. There should be no confusion. So, ye kitna ho gaya? C into Vmax square upon 2. Ye ho gaya energy stored. Aur energy dissipated kitni nikali thi? What was the equation we found for that? C square omega square Vm square by 2 into R. Okay. And into kya karna hoga? T. T. Okay, तो यहां से आप देखें ये Vm square से Vm square गया, 2 से ये 2 गया. अब यहां हमारे पास बचा 2 pi C upon C square omega square R और T. इस C से एक C भी गया,
तो अब आपके पास बचा, और ये ओमेगा अपॉन टी, टू पाई अपॉन टी क्या हो जाएगा, ओमेगा। तो ओमेगा अपॉन ओमेगा स्क्वायर सी इंटू आर, ओमेगा से ओमेगा गया, तो क्वालिटी फैक्टर ऑफ क्यू सी एस व्हेन द रेजिस्टेंसेस एंड कैपेसिटेंसेस आर इन सीरीज इज गिवन बाय वन अपॉन ओमेगा आर सी। ओके, सो इट इज इन सीरीज, इट इज गिवन बाय वन अपॉन ओमेगा आर सी, बिकॉज इट इज गिवन बाय, अगर आपको जो एक टेबल बताई थी उसमें बताया था, इट इज गिवन बाय रिएक्टेंस अपॉन रेजिस्टेंस। तो रिएक्टेंस क्या था, रिएक्टेंस इज वन अपॉन ओमेगा सी अपॉन रेजिस्टेंस किया, तो दिस इज इट। इसी तरीके से आप पैरेलल के लिए भी प्रूव कर सकते हैं, बट आई एम नॉट गोइंग टू प्रूव दैट इन दिस क्लास, इट वुड बी जस्ट ओमेगा इनटू आर इनटू सी। द क्वालिटी फैक्टर व्हेन कैपेसिटेंसेस एंड रेजिस्टेंसेस आर कनेक्टेड इन पैरेलल, इट वुड बी ओमेगा इनटू आर इनटू सी। ओके, तो वो जो टेबल बनाई थी हमने कल, उसका आज एक सॉर्ट ऑफ रिगरस प्रूफ हमने कर लिया। तो यहां तक किसी को कोई डाउट या क्वेरी या क्वेश्चन, ये जो क्वालिटी फैक्टर्स बताए ऑफ ओनली आरएल एंड आरसी सर्किट्स, एनी प्रॉब्लम? इन केस नॉट, आई विल स्टॉप द रिकॉर्डिंग ऑफ दिस सेक्शन एंड वी वुड टेक अप अ फ्यू एग्जांपल्स रिलेटेड टू द एनालिसिस ऑफ रेजोनेंस व्हिच वी हैव डन टिल डेट। सो आई एम स्टॉपिंग द रिकॉर्डिंग।